only on 68 News. सादकाबाद दरिया सिंध से मुलक्का इलाके मौजा खैर मोहम्मद झाक समेत सैकड़ों बस्तियां सैलाबी पानी से ज़ेरे आब आ गईं। कपास चावल की फसल मुकम्मल तबाह, जबकि कमांद की फसल शदीद मुतासर हो गई। कई रोज़ गुजर जाने के बावजूद भी मुतासरीन के पास हुकूमत की तरफ से इमदाद के लिए कोई ना आ सका। घरों के बाहर 3 से 4 फुट सैलाबी पानी खड़ा होने की वजह से मुतासरीन अपने घरों में ही महसूर होकर रह गए हैं। सैलाबी पानी से मुतासरीन कसम परस्ती की ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर हैं। राशन और अद्वियात की शदीद किल्लत है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। तहसील सादकाबाद ज़िला रहीमियार मौजा गुल मोहम्मद बस्ती हाजी जान मोहम्मद अज 8-10 दी थी गए पानी दा से को बोलू तकलीफ दीते सारा फसल मुड़ गए असेरे बाल हाल असा अपना इमदाद पे ड्रम्बे ते करें दे प्यू बाल मवेशी करने दे प्यू बाल करने दे प्यू हुकूमत के तरफों इतना से को 10 दी थी गए कोई रिलीफ नहीं मिला, कोई सहूलत नहीं मिला। असा बहु परेशान थे प्यू। बराए मेहरबानी बड़े अफसराने को असेरा अपील है, बराए मेहरबानी असेरा मदद कीता वने। इस मौके पर मज़ीद सैलाब मुतासरीन का कहना था कि हमारे बच्चे भूखे हैं, मुतअद्दिद बीमारियां फैल रही हैं, बच्चों को वैक्सीनेशन की जाए। सैलाब से मुतासरीन हुकूमत और मकामी इंतज़ामिया समेत मुख़य्यर अदरात की मदद और इमदाद के मुंतज़िर हैं। कैमरा टीम के साथ जाम बिलाल, 68 न्यूज़ सादकाबाद। Only on 68 News.